इसे हम हिंदी भाषा में सड़क बोलते हैं और इसे इंग्लिश में रोड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में गड्ढा बोलते हैं और इसे इंग्लिश में पिट बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में झाड़ी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में बश बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पौधा बोलते हैं और इसे इंग्लिश में प्लांट बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में फूल बोलते हैं और इसे इंग्लिश में फ्लावर बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में धुआं बोलते हैं और इसे इंग्लिश में स्मोक बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में रेगिस्तान या मरुस्थल बोलते हैं और इसे इंग्लिश में डेजर्ट बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में झरना या जलप्रपात कहते हैं और इसे इंग्लिश में वाटरफॉल या कैस्केड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में रेत या बालू बोलते हैं और इसे इंग्लिश में सैंड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में बालू का टीला बोलते हैं और इसे इंग्लिश में सैंड ड्यून बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में टापू बोलते हैं और इसे इंग्लिश में आइसलैंड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में उपद्वीप बोलते हैं और इसे इंग्लिश में आइसलैंड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में समुद्री या सागर बोलते हैं और इसे इंग्लिश में सी बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में महासागर बोलते हैं और इसे इंग्लिश में ओशियन बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में नदी या दरिया बोलते हैं और इसे इंग्लिश में रिवर बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में तालाब बोलते हैं और इसे इंग्लिश में पोंड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में झील बोलते हैं और इसे इंग्लिश में लेक बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में समुद्री तट बोलते हैं और इसे इंग्लिश में सी कोस्ट बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में नदी का किनारा बोलते हैं और इसे इंग्लिश में रिवर बैंक बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में खाड़ी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में बे बोलते हैं, जैसे बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ वेस्ट बंगाल। इसे हम हिंदी भाषा में जल डमरू मंडल बोलते हैं, यानी कि एक ऐसा मंडल जो दो बड़े समुद्रों को आपस में मिलाता है। इसे हम इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेट। इसे हम हिंदी भाषा में नहर बोलते हैं और इसे इंग्लिश में कैनाल बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पर्वत बोलते हैं और इसे इंग्लिश में माउंटेन बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पहाड़ी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में हिल बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में चोटी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में पीक बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में घाटी या वादी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में वैली बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में हिमनदी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में ग्लेशियर बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पठार बोलते हैं और इसे इंग्लिश में प्लेटू बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में जंगल बोलते हैं और इसे इंग्लिश में फॉरेस्ट बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पेड़ बोलते हैं और इसे इंग्लिश में ट्री बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में घास बोलते हैं और इसे इंग्लिश में ग्रास बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में घास का मैदान बोलते हैं और इसे इंग्लिश में मैडो बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में काई बोलते हैं और इसे इंग्लिश में मोस बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में चट्टान बोलते हैं और इसे इंग्लिश में रॉक बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पत्थर बोलते हैं और इसे इंग्लिश में स्टोन बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में कंकर बोलते हैं और इसे इंग्लिश में पेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में ऊंची खड़ी चट्टान बोलते हैं और इसे इंग्लिश में क्लिफ बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में खदान बोलते हैं और इसे इंग्लिश में माइन बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में सुरंग बोलते हैं
और इसे इंग्लिश में टनल बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पुल बोलते हैं और इसे इंग्लिश में ब्रिज बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में बांध बोलते हैं और इसे इंग्लिश में डैम बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में भूमि बोलते हैं और इसे इंग्लिश में लैंड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में खेत बोलते हैं और इसे इंग्लिश में फील्ड बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में उद्यान बोलते हैं और इसे इंग्लिश में पार्क बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में गुफा बोलते हैं और इसे इंग्लिश में केव बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में मिट्टी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में सोइल बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में पानी बोलते हैं और इसे इंग्लिश में वाटर बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में तारे बोलते हैं और इसे इंग्लिश में स्टार्स बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में आसमान बोलते हैं और इसे इंग्लिश में स्काई बोलते हैं। इसे हम हिंदी भाषा में तरंग या लहर बोलते हैं और इसे इंग्लिश में वेव बोलते हैं।